फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? होपफुली सब खैरियत से होंगे, बट ये विंटर्स में खैरियत पूछना इज़ वेरी वेरी मच इम्पॉर्टेंट बिकॉज कोल्ड फ्लू से सब परेशान हैं। इवन आई एम सफरिंग फ्रॉम इट। सो सोचा कि एक वीडियो शेयर कर दूँ आप लोगों के साथ ये कोल्ड फ्लू कॉफ को भगाने की वीडियो। इन द सेंस ginger tea. I'm sharing a recipe of ginger tea which helps to reduce your cold, flu, throat pain, everything. So ये ginger tea अच्छे से पी लेना रात में सोते वक्त। एटलीस्ट 3 days पी लेना। आपकी सर्दी, खांसी, थ्रोट पेन एकदम से गायब हो जाएगी इंशाल्लाह ताला। सोच रही हूँ कि पहले बेनिफिट्स बता दूँ या वीडियो शेयर कर दूँ रेसिपी की। पहले तो जिंजर टी की रेसिपी देख लेते हैं, उसके बाद उसके जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं मैं उसके बेनिफिट्स बताऊँगी आपको, तो आपको समझ में आएगा कि व्हाट इज़ इट अबाउट, ये क्यों इम्पॉर्टेंट है पीना और इससे कैसे सर्दी भागती है। ओके, लेट्स सी द वीडियो। As I said, you share the recipe. Here is the recipe. So हम एक बोल लेंगे first, then एक जिंजर, इतना पीस तो चाहिए जिंजर में, इसको कर लेंगे पील। मैजिक। सो हमने कर लिया इसे कट और पील। अब हम करेंगे इसको थोड़ा सा पेस्ट बना देंगे हम इसमें इसमें डालकर। डन। हम ले लेंगे एक पैन, ऑन कर दिया है हमने इसका फ्लेम। देन 1 mug of water, ये डाल देंगे इसमें। थोड़ा सा ऑन कर लेंगे, हाई कर लेंगे। देन द नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स आर 1 cinnamon, 1 cardamom and 2 cloves. Next black pepper, थोड़ा सा black pepper. Last but not the least, that is turmeric. थोड़ी सी turmeric डाल देंगे। Then stir it well. Now let it boil. Our ginger tea is almost ready. Now turn off the flame. Some honey. डालेंगे हमारे ginger tea cup. ginger tea is ready. अगर आप नींबू भी डालना चाहते हो तो डाल सकते हो, 1 to 2 drops of lemon. Now let's see the benefits of drinking ginger tea in winters. जिंजर एक हर्बल रेमेडी है कोल्ड के लिए, कॉफ के लिए, जो बहुत पुराने ज़माने से यूज़ करते लोग। हम अगर खांसी हो रही है तो आप जिंजर के थोड़े पीसेस लेके हनी में डालकर उसको खा सकते हैं, तो आपके सोर थ्रोट से भी बच जाएंगे आप, और खांसी भी आपकी कम हो जाएगी इंशाल्लाह। एंड इट ऑल्सो प्रोटेक्ट अस फ्रॉम कोल्ड वायरसेस। इसके जो मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ रहते हैं। गोइंग टू द नेक्स्ट इंग्रेडिएंट, दैट इज़ क्लोव्स और लौंग। जो लौंग का नाम सुनते ही बस एक ही चीज़ दिमाग में आती है, अगर आपको खांसी आ रही है तो लौंग ले लेना, खांसी आपकी दूर भाग जाएगी। एंड दैट इज़ ट्रू। लौंग से आपकी खांसी दूर होती है और आपका स्टमक पेन जो है, टूथ एक जो है, थ्रोट पेन जो है, वो सब से आपको रिलीफ मिलता है। तो लौंग, अगर आपको सर्दी खांसी है तो लौंग का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें। Then the next one, that is cardamom और इलायची, that is rich in antioxidants, जो हेल्प करता है आपके सिम्टम्स को कम्बैट करने में, मतलब आपके जो कोल्ड और कॉफ के सिम्टम्स हैं उसको रिड्यूस करने में, प्रिवेंट करने में हेल्प करती है इलायची। और जो उसके ऑयल प्रेजेंट रहता है कार्डमम में, वो रहता है एंटीसेप्टिक, जो आपके सोर थ्रोट को भी काम डाउन करने में हेल्प करता है। तो कार्डमम इज़ वेरी वेरी रिच इन एंटीऑक्सीडेंट, इट्स वेरी हेल्पफुल फॉर कोल्ड एंड कॉफ। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट, दैट इज सिनेमन। आपको पता है द सेम लाइन, इट ऑल्सो हेल्प्स इन रिलीविंग कोल्ड एंड सोर थ्रोट इन कॉफ। इसका प्लस पॉइंट एक है जो आपकी इम्यूनिटी बूस्ट अप करने में हेल्प करता। नेक्स्ट है टर्मरिक, जो एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ प्रेजेंट रहते हैं उसमें, जो हेल्प करते हैं इन्फेक्शन से फाइट करने में।
तो आपको लाइक जब भी इंजरी हो गई कुछ भी, मतलब कुछ भी इंजरी चल रही है आपकी, तो आप टर्मरिक का इस्तेमाल करें, आपकी इंजरी झट से गायब। द लास्ट इंग्रेडिएंट दैट इज़ हनी, जो बहुत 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 अच्छा है कोल्ड और कॉफ के लिए, सोर थ्रोट के लिए भी, बिकॉज आई पर्सनली यूज़ इट और बहुत फ़ायदा है हनी से। आई कैन से 100% गारंटी, सबकी गारंटी देती हूँ भाई, मतलब सब इंग्रेडिएंट्स आर वेरी गुड, बट आई पर्सनली यूज़ मोस्ट ऑफ द टाइम हनी, जो मेरे साथ तो बहुत अच्छा है। मतलब आपको जब भी खांसी होती है, आप बस हाफ स्पून हनी थोड़ा सा खा लेना, स्लोली वो हाफ स्पून, और आपकी खांसी ईजिली चले जाएगी, मतलब दूर भाग जाएगी। आप उसको भूल ही जाएंगे कि मेरी खांसी थी या भी नहीं, जस्ट लाइक दैट। आई डू दिस एवरी टाइम। जब भी मुझे खांसी होती है या मम्मा को खांसी होती है, मैं सिर्फ हनी देती हूँ और मैं भी हनी खाती हूँ और मेरी खांसी दूर भाग जाती है। दैट्स इट, नो टैबलेट्स, नो मोर टॉनिक्स। और ये हनी इतना ज़्यादा इफेक्टिव है, जो डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन टॉनिक है उतना इफेक्टिव हनी है सिर्फ। तो टॉनिक से अच्छा तो हनी है ना, टॉनिक से अच्छा तो हनी खा लेना अच्छे से, क्यों वो टॉनिक्स टैबलेट्स खाना। आई होप माई वीडियो वॉज यूजफुल फॉर यू ऑल। बस सुने नहीं, वीडियो देखकर जिंजर टी भी बनाकर पिए, और अगर आपका जो रिजल्ट आया है वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ज़रूर। आई विल बी वेटिंग। एंड सॉरी, आवाज़ बहुत ज़्यादा ख़तरनाक आ रही है मेरी, सो आई एम रियली सॉरी फॉर दैट, बिकॉज मेरा भी ट्रीटमेंट चल रहा है, मुझे भी सर्दी हो चुकी है। मैं अपना ट्रीटमेंट खुद कर लेती हूँ, लाइक जिंजर, कैडमम, हनी, ये सब से, और स्टीम भी लेती हूँ। तो स्टीम लेना मत भूलिए, अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा सर्दी है तो स्टीम, लाइक क्लोव्स डालकर स्टीम ले लेना अच्छे से, या फिर अजवाइन बोलते हैं ना, अजवाइन भी डालकर ले लेना। इट विल बी वेरी क्योरेबल फॉर यू। तो जितने भी टिप्स दी हूँ मैं आपको वीडियो में, उसका इस्तेमाल अच्छे से करें। नाउ इट्स टाइम टू स्टॉप आवर वीडियो और कंप्लीट आवर वीडियो। So I hope you enjoyed. Thank you so much. Take care. Bye bye. Allah Hafiz.